तो भाई अगर आपको बनाना है कंटेनर और बेस्ट ट्रक चाहिए तो आपके सामने खड़ा है अशोक लीलैंड का 6 चक्का ट्रक है। इसका नाम है अशोक लीलैंड 1920 HF। 19 टन के GVW और 12 टन की पेलोड कैपेसिटी वाला ये 6 चक्का ट्रक है। इसके अंदर आपको इंजन मिलते हैं 6 सिलेंडर का जो निकालता है 200 HP की पावर और 700 Nm का टॉर्क। इस गाड़ी को आप ले सकते हो 18 फीट, 20 फीट, 22 फीट, 24 फीट, 26 फीट, 28 फीट, 30 फीट और 32 फीट। 32 फीट तक आप इस गाड़ी को ले सकते हो। बड़ा सा यहाँ पर कंटेनर बना सकते हो, लोड बॉडी बना सकते हो। यहाँ पर है 48 लीटर का डेफ टैंक, LED टेल लैंप और बड़ा सा मजबूत लोहे का टैंक। 220 लीटर, 300 लीटर और 375 लीटर की कैपेसिटी वाला। हद से भी ज्यादा बड़ा स्टीयरिंग व्हील। सेंटर में हॉर्न नहीं बजता है, साइड से बजता है सिंगल। खास फीचर ये है कि आपको AC भी मिल जाता है। तो भैया बताओ कमेंट में कि आपको ये गाड़ी कैसे लगती है अशोक लीलैंड की 1920 HF।